ओके सो सर ये एनेस्थीसिया जब ऑपरेशन के टाइम पे दिया जाता है, फॉर एग्जांपल एक प्रेग्नेंट लेडी है, ऑपरेशन के टाइम पे एनेस्थीसिया ऑब्वियस दिया जाता है हाँ उनको, तो सर ये कितना सेफ है और बच्चे को कितना सेफ रखता है ये? आजकल एनेस्थीसिया काफ़ी सेफ हो गई है ड्यू टू एडवांस्ड मॉनिटरिंग और दवाइयों के कारण। तो सर ये एनेस्थीसिया जैसे फॉर एग्जांपल जनरल सर्जरी हुई, बहुत बड़ी सर्जरी नहीं है बट फिर भी एनेस्थीसिया देना पड़ रहा है पेशेंट को, तो क्या सर उसका असर 2-3 दिन तक रहता है या फिर सेम डे ही ठीक हो जाता है? कुछ केसेस में हमें थोड़ा लंबी समय तक एनेस्थीसिया देना पड़ता है, ओके कुछ लंबा समय, ओके तो उसके इफेक्ट्स शायद 12 घंटे तक रह सकता है। आईसीयू में क्रिटिकल केयर में है, हाँ जी। तो सर उसको एनेस्थीसिया देना कितना सेफ रहता है? आजकल बहुत सेफ हो गया, जैसे मैं कह रहा हूँ कि आजकल हमारे पास एडवांस मॉनिटरिंग है, एआई भी है, जी। ऑटोमेशन भी आ गया है। तो जो नई टेक्नोलॉजीज आई हैं, तो सर उसमें क्या आगे और चेंजेस आने वाले हैं और वो कितना सेफ हैं एक सर्जरी में? डेफिनेटली एआई और ऑटोमेशन ने सर्जरी और एनेस्थीसिया को काफ़ी सेफ कर दिया। तो कोविड में तो मतलब नंबर ऑफ केसेस बहुत ज़्यादा थे हाँ जी। और डॉक्टर्स की भी बहुत शॉर्टेज थी ऑन दैट टाइम, तो आपने उस टाइम ड्यूरेशन को कैसे मैनेज किया? जैसे हम काम कर रहे थे, लगातार काम चल रहा था। नमस्कार, आप सभी का स्वागत है हमारे यूट्यूब चैनल सेंटर केयर फाउंडेशन में। मैं आपकी होस्ट प्रिया। आज हम हमारे हेल्थ केयर पॉडकास्ट में बात करेंगे एनेस्थीसिया की। नाम तो सुना ही होगा सबने, ऑपरेशन के टाइम पे मोस्टली दिया जाता है पेशेंट को, या फिर पेशेंट क्रिटिकल केयर कंडीशन में जब होता है तब उसको दिया जाता है। सब जानते हैं कि क्या होता है, वहाँ के डॉक्टर भी डॉक्टर एनेस्थीसिया के हैं ये भी सुना होगा, बट ये नहीं पता होगा कि डॉक्टर करते क्या हैं, उनका प्रॉपर काम क्या होता है एक ओटी में, प्रॉपर काम क्या होता है एक आईसीयू में। नमस्कार सर, आपका स्वागत है हमारे पॉडकास्ट में। प्लीज़ सर, हमारी जनता आपके बारे में थोड़ा कुछ जानना चाहती है, प्लीज़ अपना इंट्रोडक्शन दीजिए। नमस्कार प्रिया जी, आई एम डॉक्टर प्रशांत बोठाकुर। जी। मैं डायरेक्टर एनेस्थीसिया हूँ आनंद सुपर स्पेशलिटी जी हॉस्पिटल सर। का। ठीक है, तो मेरा प्रोफेशन ये है कि एनेस्थीसिया यानी कि बेहोशी। तो मैं सारा डिपार्टमेंट देखता हूँ, कार्डियक भी देखता हूँ, न्यूरो भी देखता हूँ, जनरल एनेस्थीसिया भी देखता हूँ और जी। क्रिटिकल केयर भी मेरे अंडर आता है। जी तो हैप्पी टू बी इन योर प्रोग्राम। सर, प्लीज़ हमारी ऑडियंस को अपने बारे में थोड़ा बताइए कि डॉक्टर प्रशांत कौन है, ओके उन्होंने क्या पढ़ाई करी है, किस कॉलेज से पढ़ाई करी है, ओके और आपने जो एनेस्थीसिया टॉपिक लिया है उससे रिलेटेड कुछ हमें थोड़ा सा बताइए। ओके। तो मैं बेसिकली एमडी एनेस्थीसिया हूँ, जी। प्लस मैं काफ़ी ट्रेनिंग ले चुका हूँ इन कार्डियक एनेस्थीसिया, इन एकोकार्डियोग्राम, इन ट्रांस एकोकार्डियोग्राम जी। और एक्मो। जी। इससे क्या होता है कि हमारी जो कार्डियक एनेस्थीसिया हो सकती है। हेलो सर, हाउ आर यू? आई एम फाइन, थैंक यू। सर, आज हम बात कर रहे हैं एनेस्थीसिया की। हाँ जी। जैसा कि आप बहुत एक्सपीरियंस डॉक्टर हैं और हमारे पॉडकास्ट में आने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद सर। इसके लिए मैं आपसे एक छोटी सी चीज़ जानना चाहूँगी, ये एनेस्थीसिया होता क्या है? ओके, फर्स्ट ऑफ ऑल थैंक यू फॉर हैविंग मी। और एनेस्थीसिया ये चीज़ है, दवाओं और तकनीक का संयोजन से पेशेंट को दर्द नहीं होता है ओके। ऑपरेशन के दौरान। ओके। ये हमारी गोल्स हैं। ओके सो सर ये एनेस्थीसिया जब ऑपरेशन के टाइम पे दिया जाता है, फॉर एग्जांपल एक प्रेग्नेंट लेडी है, ऑपरेशन के टाइम पे एनेस्थीसिया ऑब्वियस दिया जाता है हाँ जी। उनको, तो सर ये कितना सेफ है और बच्चे को कितना सेफ रखता है ये? आजकल एनेस्थीसिया काफ़ी सेफ हो गई है ड्यू टू एडवांस्ड मॉनिटरिंग और दवाइयों के कारण एंड ट्रेनिंग ऑल्सो। ठीक है, और एनेस्थीसिया की डोज भी हम इतना ही देते हैं ताकि बच्चों को इफेक्ट ना हो। तो सर एनेस्थीसिया देने के बाद क्या कोई साइड इफेक्ट्स रहते हैं क्या इसके? कोई साइड इफेक्ट्स नहीं है, कोई साइड इफेक्ट्स नहीं है, नहीं होना चाहिए साइड इफेक्ट्स। एनेस्थीसिया के कारण कोई साइड इफेक्ट्स नहीं है। अगर इनकी प्राइमरी जो डिजीज़ है ओके। उसके कारण हो सकता है, बट एनेस्थीसिया के कारण कोई साइड इफेक्ट्स नहीं होता है। सर जैसे एनेस्थीसिया भी एक बहुत इम्पोर्टेंट रोल प्ले करता है हाँ एक जी। ऑपरेशन में हाँ जी। और एक मेडिकल जर्नी में, किसी भी सर्जरी की। हाँ जी। सर आपने सिर्फ एनेस्थीसिया स्पेशलिटी क्यों ली? थैंक यू, इट्स अ गुड क्वेश्चन। एक्चुअली ये प्रोफेशन जो है ना, हमारी स्पेशलिटी ऐसी है। सो ये एक्चुअली एक प्रोफेशन है जहाँ पे मरीज़ की जान में डायरेक्टली
योग्यता देती है, ओके, ठीक है। और ऑपरेशन थिएटर में हर पल का जो निर्णय है उस पे पेशेंट का जान और मृत्यु का डिसीजन होता है ओके। तो हर सर सेकंड। सर आपने जैसे ये जब डिसाइड किया कि आप एनेस्थीसियोलॉजिस्ट बनेंगे, हाँ जी। तो सर सबसे पहले आपके माइंड में क्या आया कि उस टाइम पे क्या शॉर्टेज बहुत थी ऐसी ऐसी फील्ड की डॉक्टर्स की, या आपको आपके माइंड में कुछ ऐसा चल रहा था कि इसकी भी ज़रूरत हो सकती है इन फ्यूचर? नहीं, शॉर्टेज नहीं है एनेस्थीसिया का। कारण ये है कि हमारी जो योगदान है मरीज़ के साथ, वो बहुत ज़्यादा इम्पोर्टेंट है। ओके, क्योंकि जैसे मैंने कहा पहले ये हमारी जो हमारी वर्किंग से पेशेंट की जान के ऊपर ये आता है एंड हमारी निर्णय के ऊपर पेशेंट का जीवन और मृत्यु का तय होता है। मतलब जो भी डॉक्टर सर्जरी कर रहे हैं XYZ, फॉर एग्जांपल अगर हार्ट की सर्जरी हो रही है और उस टाइम पे आप भी अवेलेबल होते होंगे, हाँ जी, डेफिनेटली हाँ आपका जी, भी रोल है, हाँ जी, तो सर उतना ही इम्पोर्टेंट रोल आपका भी है हाँ जी, जितना हार्ट सर्जन का हाँ है, जी, राइट? डेफ़िनिटली। सो जैसे कि मेरी ऑडियंस नहीं जानती होगी शायद, क्योंकि ये एक बहुत ही मतलब सब जानते हैं कि एनेस्थीसिया के डॉक्टर हैं, एनेस्थीसिया के डॉक्टर हैं, बट वो क्या रोल प्ले कर रहे हैं ये उनको नहीं पता है। हुँ, आशा करती हूँ कि डॉक्टर प्रशांत यहाँ पर आज हमारे साथ आए हैं और आप भी बहुत इंटरेस्ट के साथ हमारा ये वीडियो देख रहे होंगे, और आपको इस चीज़ की बहुत अच्छी जानकारी आज हो जाएगी कि आखिर एनेस्थीसिया वाले डॉक्टर क्या करते हैं। सर जैसे कि बेसिक जैसे एनेस्थीसिया है, तो उसको एक सिंपल लैंग्वेज में हमारी ऑडियंस को कैसे समझाया जाएगा कि क्या मतलब बेसिकली एक जो ऑपरेशन की जर्नी होती है पेशेंट की, हाँ जी, उनका स्टार्टिंग से लेके एंड तक क्या रोल होता है? हुँ, आप लोग क्या-क्या सिम्पटम्स देखते हैं पेशेंट के अंदर हुँ, जब आप एनेस्थीसिया अटेम्प्ट करते हैं? ओके। तो जैसे कि आपने कहा था कि ड्यूरिंग द कार्डियक सर्जरी, जी, कार्डियक सर्जरी बड़ी सर्जरी होती है, जी, तो हम पेशेंट के साथ रहते हैं जी, और ड्यूरिंग द सर्जरी हम पेशेंट का ब्लड प्रेशर, ओके, दिल की धड़कन ओके, और पेन का ओके, हम कंट्रोल में रखते हैं। ओके, और ऑपरेशन से पहले ही ओके, मरीज़ को हम देखते हैं, चेक करते हैं और कोई भी करेक्टेबल चीज़ है, ओके, जिसमें कोई प्रॉब्लम्स हो, जो ऑपरेशन में प्रॉब्लम हो सकता है, तो हम उसको करेक्ट करते हैं, ऑपरेशन से पहले ही। ओके, और ऑपरेशन के दौरान हम पेशेंट के साथ रहते हैं, ताकि पेशेंट सुरक्षित रहे। ओके, ऑपरेशन हो रहा है वहाँ पे, पेशेंट को हम मॉनिटर करते हैं और पेशेंट ऑपरेशन के बाद भी जब तक पेशेंट होश में नहीं आता है, वो भी हमारी रिस्पॉन्सिबिलिटी है। ओके, और ऑपरेशन के बाद होश में आ गया, हमने पेशेंट को आईसीयू में शिफ्ट कर दिया। आईसीयू का भी जो मैनेजमेंट है, वो एनेस्थेटिस्ट करते हैं ओके, कार्डियक सेंटर्स में या न्यूरो सेंटर्स में। और जब तक ये पेशेंट घर नहीं जाता है, उसके ऊपर हम ट्रैकिंग या निगरानी रखते हैं। तो ओके। द जर्नी जैसे कहा था, एकदम शुरुआत से एडमिशन से लेके डिस्चार्ज तक हम लोग इसका मॉनिटरिंग करते हैं। ओके, बिल्कुल बहुत अच्छे से आपने सर समझाया है, जैसे कि आपने कहा मॉनिटरिंग करते हैं, तो क्या सर जब आप एनेस्थीसिया पेशेंट को देते होंगे और आफ्टर जब जैसे ही उसका असर दिखने लगता है, तो क्या ऑपरेशन के दौरान उसको दर्द होता होगा या नहीं होता होगा? डेफ़िनेटली दुर्लभ है कि पेशेंट बीच में ऑपरेशन के बीच में वो उठ सकता है। ओके, बट आजकल मॉनिटरिंग जो है ना, एनेस्थीसिया डेप्थ मॉनिटरिंग होती है। ओके, वी कॉल इट बिस, ओके। राइट? उससे ये जो है रोका जाता है कि पेशेंट को पेन वगैरह रोका जाता है। तो मतलब अगर पेशेंट फॉर एग्ज़ाम्पल एनेस्थीसिया आपने दिया है हाँ और जी, पेशेंट बीच में उठ भी गया है, तो उसको पेन नहीं हो रहा होगा? पेन नहीं हो रहा होगा ग्रेट, और हम रोकते हैं। ओके, हम वो होने से हम रोकते हैं कि बीच में उठ जाएँ या पेन हो, ओके, बाय दिस मॉनिटरिंग। एडवांस मॉनिटरिंग होती है, जैसे हम मॉनिटर करते हैं कि उतना बिस लेवल कम हो गया, तो हम एनेस्थीसिया थोड़ा बढ़ा देते हैं या ओके, पेन बढ़ा देते हैं। ओके। तो सर ये एनेस्थीसिया कितने टाइप के होते हैं? मेनली 3 प्रकार के होते हैं। एक जनरल एनेस्थीसिया, जहाँ पे हम पूरी पेशेंट को बेहोश करते हैं, और एक रीजनल, ओके, जहाँ पे एक एरिया को करते हैं, ओके, और एक लोकल एनेस्थीसिया होते हैं, जहाँ पे सिर्फ एक लोकलाइज्ड एरिया को ओके, हम सुन करते हैं। ओके, सो पूरी पेशेंट कॉन्शियस होता है, बट लोकल एरिया में सुन करने के कारण वहाँ ओके, दर्द नहीं होता है, तो ओके, प्रोसीजर हो सकता है। तो ये हाईली ओके, सेफ है और ये डे केयर प्रोसीजर्स होते हैं, ओके, यानी कि पेशेंट आया, हुँ, एक छोटा सा प्रोसीजर किया और घर जा सकता है उसी दिन। ओके, जनरल एनेस्थीसिया में ये नहीं हो सकता है, पेशेंट को एडमिट होना पड़ता है, ओके, फिर नेक्स्ट मॉर्निंग या 1-2 दिन रुकना पड़ता है सर्जरी ओके, में। लोकल एनेस्थीसिया में ज़रूरत है।
ओके। तो सर ये एनेस्थीसिया जैसे फॉर एग्जांपल जनरल सर्जरी हुई, बहुत बड़ी सर्जरी नहीं है बट फिर भी एनेस्थीसिया देना पड़ रहा है हाँ जी। पेशेंट को, तो क्या सर उसका असर 2-3 दिन तक रहता है या फिर सेम डे ही ठीक हो जाता है? सी एनेस्थीसिया का असर वैसे सेम डे ठीक हो जाना चाहिए, हुँ, राइट? बट कभी-कभार क्या आता है कि पेशेंट अभी जनरल सर्जरी में ही कुछ केसेज़ में हमें थोड़ा लंबी समय तक एनेस्थीसिया देना पड़ता है, ओके, कुछ लंबा समय। ओके, तो उसके इफ़ेक्ट्स शायद 12 घंटे तक रह सकता है। ओके। और सर जैसे कोई हाई रिस्क पेशेंट है हाँ जी, या फिर आईसीयू में क्रिटिकल केयर में है, हाँ तो जी। सर उसको एनेस्थीसिया देना कितना सेफ रहता है? आजकल बहुत सेफ हो गया। जैसे मैं कह रहा हूँ कि आजकल हमारे पास एडवांस मॉनिटरिंग है, एआई भी है, जी, ऑटोमेशन भी आ गया है। उससे क्या जी, होता है कि हमारी जो आउटकम प्रेडिक्शंस हैं। जी। तो सर जैसे एआई की आपने बात करी, तो जो नई टेक्नोलॉजीज़ आई हैं, तो सर उसमें क्या आगे और चेंजेज़ आने वाले हैं और वो कितना सेफ हैं एक सर्जरी में? डेफिनेटली एआई और ऑटोमेशन ने सर्जरी और एनेस्थीसिया को काफ़ी सेव कर दिया है ओके, बाय समथिंग कॉल्ड आउटकम प्रेडिक्शन। ओके, ऑल्सो एआई हैज़ कम, मैंने हम पेशेंट को, पूरा पेशेंट को हम एसेस कर सकते हैं ओके, यूजिंग द एआई एंड ऑटोमेशन। ओके। सर जैसे अभी हम बात कर रहे थे कि आप एनेस्थीसिया के थ्रू पेन मैनेजमेंट पे काम करते हैं, तो सर ये किस तरीके से काम करता है एक पेशेंट पे? एनेस्थीसिया ड्रग जो है, दवाई जो है, वो सीएनएस सेंट्रल नर्वस सिस्टम की जो नर्वस सिस्टम को सप्रेस करता है। ओके, इससे हमारी पेन रिलीफ होती है। ओके। सर जैसे कि आईसीयू में ऑब्वियस सी बात है कि हाई रिस्क पेशेंट रहता है, हाँ जी। तो सर इसमें एक एनेस्थीसिया के डॉक्टर की क्या भूमिका रहती है? आईसीयू में एनेस्थेटिस्ट का भूमिका है वेंटिलेटर मैनेजमेंट, ओके, सेकंड इज सेडेशन, ओके, उनको बेहोश रखना, ओके, एंड थिर्डली इज क्रिटिकल केयर सपोर्ट। कोई ओके, भी क्रिटिकल केयर का इंसिडेंट हो जाए तो ओके, एनेस्थेटिस्ट जाते हैं सपोर्ट के लिए। ओके। सर जैसे वेंटिलेटर पे अगर कोई पेशेंट है, हाँ तो जी। उसमें एनेस्थीसिया किस तरीके से सपोर्ट करता है? वेंटिलेटर पे है पेशेंट, तो हम सेडेशन यानी कि उनको बेहोश रखना। ओके, और सेकंड थिंग इज, जब हमने डिसाइड कर दिया कि पेशेंट को वेंटिलेटर से निकालना है, ओके, वीन करना है, ओके, फिर एनेस्थेटिस्ट का काम होता है इसको कैसे वीन करना, निकालना है। बिकॉज हर पेशेंट जो है वो अलग तरीके से बिहेव करता है। ओके, कुछ पेशेंट तुरंत आ जाते हैं वेंटिलेटर से, ओके, कुछ पेशेंट जो है उनको टाइम लगता है ओके, पेशेंट से, उसको वीनिंग प्रोसीजर कहते हैं। ओके, उसमें एनेस्थेटिस्ट जो है वो हेल्प कर सकते हैं। ओके। सर जैसे कोई-कोई पेशेंट जैसे कोमा में रहते हैं और वेंटिलेटर पर हैं, कोमा पे हैं और तो सर और बहुत लंबे टाइम ड्यूरेशन के लिए रहते हैं, तो क्या उस केस में भी एनेस्थीसिया दिया जाता है उस पेशेंट ना, को? कोमाटोस पेशेंट को यूजुअली हम एनेस्थीसिया नहीं देते हैं। उसके लिए अपने एनेस्थीसिया देने से पहले हम एसेस करते हैं पेशेंट को कि ब्रेन का क्या कंडीशन है, वेदर ब्रेन डेड है कि नहीं पेशेंट ओके, को। अगर ब्रेन डेड है, अगर रिक्वायरमेंट नहीं है, पेशेंट ओके, अपने आप सांस ले रहा है, तो यूजुअली हम एनेस्थीसिया देने की ज़रूरत नहीं पड़ती है। एनेस्थीसिया इस पेशेंट को देते हैं दो यूजुअली कॉन्शियस पेशेंट है, ओके, जिनको हमने पर्पसली वेंटिलेटर पे डाला हुआ है। ओके, इलेक्टिवली कहते हैं, इलेक्टिवली हमने वेंटिलेटर पे डाला है ताकि उनकी बाकी सारी सिस्टम्स जो है वो रिकवर कर जाए, ओके, तब तक हम देते हैं। बट कोमाटोस पेशेंट में यूजुअली एनेस्थीसिया नहीं देते हैं। ओके। सर जो वो एनेस्थीसिया होता है, क्या उस पे ब्रेन पे भी इफ़ेक्ट पड़ता है? जो डेफिनिटली। लंबे टाइम के लिए अगर एनेस्थीसिया पे है हाँ, तो ब्रेन पे इफ़ेक्ट पड़ता है? एनेस्थीसिया ब्रेन पे इफेक्ट पड़ता है, इसका मतलब है कि दवाई जो है हम जी, जो लगाते जी, हैं जी। वो ब्रेन सेल्स को सप्रेस करता है, न्यूरल ओके, सेल्स से। सो डेफिनेटली इफेक्ट तो पड़ता ही है, बट ये रिवर्सिबल चेंजेस हैं। ओके, जैसे ही हम एनेस्थीसिया बंद कर देंगे ओके, तो ब्रेन रिकवर हो जाता है। ओके। सो वैसे लॉन्ग टर्म इफेक्ट नहीं होता है पेशेंट को, अच्छा लॉन्ग टर्म इफ़ेक्ट एनेस्थीसिया नहीं के कारण नहीं होता है। नहीं होता है। मतलब जैसे ऑब्वियस सी बात है हमें हल्का-सा फ़ीवर हो जाता है तो हाँ जी, पूरी बॉडी अफ़ेक्ट करने लग हाँ जाती जी, है, हाँ जी, रिस्पॉन्स अलग तरीके से करने लग हाँ जाती जी। है। तो ऑब्वियस सी बात है कि एनेस्थीसिया तो एक ड्रग है तो यस। अपना साइड इफ़ेक्ट तो थोड़ा बहुत देती ही होगी। ठीक है सर। जैसे कि क्या कभी ऐसा कोई केस आया सर आपकी लाइफ़ में अ, क्रिटिकल केयर ही आप हैंडल करते होगे मोस्टली, तो जिसमें आपको बहुत ज़्यादा मतलब सोचना पड़ गया हो कि इस पेशेंट को किस तरीके से एनेस्थीसिया दिया जाए? डेफिनेटली। सी फॉर मेरे करियर में हर पेशेंट अलग होते हैं। ओके, जैसे कि लास्ट वीक एक पेशेंट आया था, ओके, वो कोमाटोस आया था। ओके, इसका मतलब टोटली बेहोश था, वो जी, रिस्पॉन्ड नहीं कर रहा था। जी, उसकी एक्सीडेंट हो गई थी ओके, और बिल्कुल बेहोश था। ओके, तो सोचना पड़ा, बिकॉज़ सी वन थिंग इज़ इसकी हिस्ट्री
अज्ञान होती है। ओके, हमें ये नहीं पता कि इसकी पुरानी हिस्ट्री क्या है, ओके, अल्कोहलिक है, हाँ, अल्कोहलिक नहीं है। सो वो दैट इज़ अ चैलेंज। ओके, उसके बाद टाइम, एक गोल्डन आवर होती है जी, जिसके अंदर अंदर हमें इनको सर्जरी करना होगा। ओके, सो फर्स्ट चैलेंजेस इनकी हिस्ट्री, सेकंड चैलेंजेस इसी गोल्डन आवर में इनको ओटी में शिफ्ट करके सर्जरी करना। ओके, तो इन दैट गोल्डन आवर दैट पेशेंट वाज शिफ्टेड टू द ओटी एंड सर्जरी वाज डन बाय डॉक्टर मिश्रा। ओके, तो लंबा चला केस, ओके, ऑपरेशन हो गया, हमने वो इवैक्यूएट कर दिया था क्लॉट, ओके, और मैंने शिफ्ट कर दिया था आईसीयू में ऑन वेंटिलेटर फॉर फर्दर मैनेजमेंट। ओके, फिर नेक्स्ट मॉर्निंग मैं गया था देखने के लिए, एग्जामिन करने के लिए। फिर मैंने देखा कि पेशेंट वर्बलाइज कर रहा है, वोकलाइज कर रहा है, ओके, बात कर रहा है। ओके, सो दैट इज एन एब्सोल्युटली सेटिस्फाइंग दिस वन, कि एक सिक पेशेंट को हमने तुरंत ओटी के अंदर शिफ्ट किया, जी, उसकी सर्जरी करी है, जी, बाहर शिफ्ट किया, जी, वेंटिलेटर से हटाया, जी। और गेटिंग रेडी टू शिफ्ट हिम आउट ऑफ द वार्ड। तो सर इतना अभी बताने में तो शायद आपको 2 मिनट्स लगे होंगे, बट ये पूरा टाइम, होल टाइम 24 आवर्स का है। हाँ जी। तो सर ये जो जर्नी थी आपकी, मतलब लास्ट नाइट टू टुडे ईव, तो सर आपने इसको कैसे मैनेज किया? बिकॉज़ ये एक एक्सीडेंटल केस आपने जो शेयर किया है हाँ जी। हमारे साथ, हाँ और जी। उसमें फिर आपने इतना ट्रीट कर दिया कि वो शाम तक बात कर रहा था। हाँ जी। तो सर आपको कैसा लगा ये सारी चीज़ें, मतलब अटेम्प्ट करने के बाद सैटिस्फैक्शन में डेफिनेटली कैसा मिला? डेफिनेटली सेटिस्फैक्शन है। और जैसे आपने फर्स्ट पूछा एनेस्थीसिया क्यों, जी, इसलिए हम यहाँ हैं। ये डेफ सेटिस्फैक्शन इस प्रोफेशन में डेफिनेटली मिलता है। बिल्कुल सर, और इमीडिएट इफेक्ट। बिल्कुल, आपने देखा कि अभी अभी मैं ठीक किया और 2 घंटे में ही पेशेंट उठ गए। ये बहुत बड़ी बात होती है सर, और ये मतलब डॉक्टर्स को भगवान का रूप बोला गया है, तो मैं इसमें बिल्कुल एग्री करती हूँ कि ये बिल्कुल सच है कि डॉक्टर्स भगवान का रूप ही होते हैं, जो आपकी जो इंजरी है या कोई बीमारी है उसको ठीक करने की पूरी ताकत लगा देते हैं अपनी। इतना तो अपने घर वाले भी नहीं करते हैं। सर ये बहुत बड़ी बात है हमारे हाँ, लिए। सर एनेस्थीसिया सीखते वक़्त हाँ जी। आपने कौन-कौन सी प्रॉब्लम फेस करी? ओके। ये प्लीज़ आप हमारी ऑडियंस के साथ थोड़ा शेयर करें, अ, बिकॉज़ आने वाली जो जनरेशन है, जो हुँ, हमारे हुँ, जेनज़ीज़ हैं, जो हुँ, मतलब डॉक्टर बनना चाह रहे हैं और हुँ, जो हुँ, एनेस्थीसिया डिपार्टमेंट लेना चाहते हैं, हुँ। तो सर उनको उनके लिए आप अपना एक कोई एक्सपीरियंस शेयर करिए कि आपको उस टाइम पे आपको क्या-क्या प्रॉब्लम्स फेस करनी पड़ी थी? एनेस्थीसिया जो है, पढ़ाई जो है, वो काफ़ी कठिन है, ओके, आई फील, ओके, राइट? एंड बिकॉज़ लंबी ट्रेनिंग होती है, जी, लगातार सीखने का, जी, ब और हर केस से मैंने कोई नया अनुभव सीखने को मिलता है, ओके, राइट? सो दैट मेक्स इट इंटरेस्टिंग। और ओके, जैसे मैंने कहा था कि हमारी डिसीजन साइकिल जो जी, तेज जो निर्णय के ऊपर जी, पेशेंट का लाइफ डिपेंड करता है। जी, बट एट द एंड ऑफ द डे चुनौतीपूर्ण तो है ही, जी। बट संतोषजनक भी है। डेफिनेटली सर, ये प्रोफेशन बहुत ही हार्ड वर्किंग वाला है, डॉक्टर बनना ही बहुत बड़ी बात हो जाती है। आप अपनी आधी लाइफ लगा देते हो हाँ जी। सिर्फ दूसरों की लाइफ बचाने के लिए, हाँ तो जी। ये बहुत ही मतलब सॉल्यूट वाली जॉब है। और डेफिनेटली मैं बहुत ही ब्लेस्ड हूँ कि मैं आज यहाँ आप लोग का पॉडकास्ट कर रही हूँ सर। और जैसे सर आजकल एआई टेक्नोलॉजी आ गई है, हाँ तो जी। सर लास्ट मॉनिटरिंग के लिए एआई में क्या चेंजेस आए हैं हम्म, नई मशीन्स में या अल्ट्रासाउंड मशीन्स में, हम्म। कि आप मॉनिटरिंग बहुत इजीली कर सकें? ऐसा कोई चेंजेस आया है क्या न्यू टेक्नोलॉजी डेफिनेटली, में? एक्चुअली एआई से क्या होता है, एआई से पैटर्न रिकग्निशन करता है। एआई डज द बेस्ट पैटर्न रिकग्निशन बेटर ओके, देन एनी ह्यूमन बीइंग, ओके, राइट? तो कुछ ऐसे टेस्ट हैं, कुछ जो हमने कोई मॉनिटरिंग करते हैं, जिसमें कोई से फॉर एग्जांपल हम ईसीजी देखते हैं और उसमें एक छोटी सी चेंजेस आ गया, जी, तो हमारी हो सकता है हमारी नज़र में नहीं आए, जी, छोटी सी चेंजेस, जी, बट एआई जो है वो कैच कर लेता है। ओके, एंड दैट इज नॉट गोइंग टू रिप्लेस अस, है वो हमें रिप्लेस नहीं करेगा, जी, बट वो हमें हेल्प करता है, ओके, वो अपडेट कर सकता वो है अपडेट चीज़ें, कर जो सकता है। सी एरर होती है, हाँ, जैसे कभी कुछ मिस हो जाता मिस है, हो ऑब्वियस जाता सी है। बात है, हाँ, ह्यूमन बीइंग है, मिस हम्म, हो ही सकता है, बट वो मशीन है तो टेक्नोलॉजी के थ्रू वो चीज़ मिस हाँ नहीं जी। होंगी। हाँ जी। ओके, तो समटाइम्स इट कुड बी रिटेन, कि ओके, समटाइम्स जहाँ पे मिस्टेक नहीं है, जी, एआई उसको फॉल्सली डिटेक्ट जी, करता है। जी, तो वो हमारा काम है कि उसको देखना होगा कि सही में ये है कि नहीं। जी, जैसे फॉर एग्जांपल एक ईसीजी मशीन में आप देखोगे जी, कि उसमें रिपोर्ट आ जाता है जी, कि ये है। जी, बिल्कुल। तो समटाइम्स इट इज इम्पोर्टेंट कि सम सेंटर्स में वहाँ पे कार्डियोलॉजिस्ट नहीं है इंटरप्रेट करने के लिए, जी, तो दैट एआई इंटरप्रेट्स इट।
समटाइम्स इट बिकम्स एन इरिटेंट कि उसमें हो सकता है देयर कुड बी अ 0.001% चांस कि जो Okay. वो इंटरप्रिटेशन है वो गलत है, जी. सो उसको भी हमें देखना पड़ेगा. सो वी आर बेसिकली कवरिंग एआई. ओके, ओके। अच्छा अच्छा सर, एक चीज़ और मैं पूछूँगी, जैसे फॉर एग्ज़ाम्पल आईसीयू में ही आप रहते होंगे, पेशेंट मॉनिटर करते होंगे, एनेस्थीसिया देना होता होगा, वेंटिलेटर पे जो पेशेंट होंगे, जो क्रिटिकल केयर होंगे। सर फॉर एग्ज़ाम्पल जैसे कोई पेशेंट है, बहुत ही हाई रिस्क है और सडनली उसकी डेथ हो जाती है या व्हाटएवर वो जाने वाला है उस सिचुएशन में, तो सर आप उनकी फैमिली से कैसे हैंडल करते हैं उस इट सिचुएशन वाज अ को? वेरी डिफिकल्ट सिचुएशन बिकॉज सी मरीज की स्टेट मरीज सिक था और रिलेटिव जो है उनकी उम्मीद ज़्यादा होती है. जी, बिल्कुल। तो द बेस्ट वे टू आंसर दैट इज हम मरीज से लगातार बात करें जी, और लगातार कंडीशन का अपडेट करें. ओके। राइट. हर प्रॉब्लम को हम हर सही समय हम अपडेट करेंगे तो हम जी, हैंडल कर सकते हैं. जी, और हमें अपनी जो स्टेटमेंट और अपनी ब्रीफिंग्स जी, में ट्रांसपेरेंट होना चाहिए, ओके, कुछ छुपाना नहीं चाहिए. ओके, और प्रॉब्लम्स मैंने देखा, प्रॉब्लम खूब होता है जब कुछ छुपाते हैं बिल्कुल, या कुछ बताने से हम कहते हैं नहीं पेशेंट ठीक था मगर ठीक नहीं था. बिल्कुल। तो मरीज आजकल मरीज के रिलेटिव्स जो है वो डेफिनेटली एजुकेटेड है, वो देख रहे हैं, कंपेयर कर रहे हैं. तो माय एडवाइस इज टू बी ट्रांसपेरेंट जी, इन दोस ब्रीफिंग्स विद द पेशेंट. ओके, उससे हम हैंडल कर सकते हैं कोई भी सिचुएशन से. ओके। या सर जैसे पोस्ट ऑपरेटिव रेस्पिरेटरी फेल्योर की रोकथाम के लिए क्या कोई आप स्ट्रैटेजी बनाते हो? डेफिनेटली वर्ल्ड क्लास स्ट्रेटजीज बना हुआ है, ओके, अकॉर्डिंगली हम फॉलो करते हैं. अच्छा, प्रोटोकॉल्स बने हुए हैं. ओके, और ये प्रोटोकॉल से क्या होता है कि अ, हर टीम में फॉलो द सेम प्रोटोकॉल, उससे सेफ्टी होती है. ओके। अच्छा सर, मैं एक चीज़ जानना चाहती थी या मेरी ऑडियंस भी यही जानना चाहती होगी, ऑब्वियस सी बात है कि जैसे कोई भी ऑपरेशन होता है, क्या हॉस्पिटल प्रोटोकॉल्स क्रिएट करता है या जो एक पर्टिकुलर मिनिस्ट्री होती है वो प्रोटोकॉल क्रिएट करती है? प्रोटोकॉल्स डब्ल्यूएचओ भी बनाती है ओके, और प्रोटोकॉल्स हमारी जो एनेस्थीसिया एसोसिएशन है ओके, वो भी बनाते हैं. ओके, और कुछ प्रोटोकॉल्स हम खुद बनाते हैं, ओके, उसको एसओपीज बोलते हैं. ओके, जैसे मैं इस हॉस्पिटल में ज्वाइन ओके, किया तो मैं ज्वाइन करके हर हर बीमारी का या हर प्रोसीजर का जी, हमने प्रोटोकॉल बनाया ओके, ताकि द सेम विल बी फॉलोड बाय एवरीबॉडी. ओके, तो मुझे अगर मैंने इस केस अगर किया तो जो कल आएगा उसको जी, पता है कि मैंने यह इस केस में कौन सी दवाएं यूज़ किया, ओके, कितना टाइम लगा. सो ये कम्युनिकेशन इज़ वेरी इंपॉर्टेंट. ओके, द प्रोटोकॉल्स हम भी बनाते हैं और कुछ हमारी जो एनेस्थीसिया जो एसोसिएशन, एसोसिएशन है जी, वहाँ से बन के आते हैं, वो भी हम फॉलो करते हैं. ओके, दीज आर ऑल स्टैंडर्ड वर्ल्ड स्टैंडर्ड प्रोटोकॉल्स. ओके। तो जो भी डॉक्टर कोई भी सर्जरी ऑपरेट कर रहे हैं या कोई भी डिपार्टमेंट में कोई भी काम होता है, पर्टिकुलर एसओपीज के साथ होता है जो कि हाँ जी. एथिकल होती हैं। हाँ जी. और सर अच्छा, जनरल एनेस्थीसिया और ड्रग स्ट्रेटजी में डिफरेंस क्या होता है? आई डिडंट गेट यू. एक्चुअली जनरल एनेस्थीसिया में क्या होता है कि हम ऐसे दवाई देते हैं ताकि पेशेंट बेहोश हो. राइट. उसमें मिक्सचर होते हैं मेडिसिन और टेक्निक होती है, जी, जैसे मैंने कहा उसका संयोजन है जी, दवाई और टेक्निक का. जी, उसमें एक बेहोश करने का दवाई होती है और ओके, एक पेन किलर होती है जी, ताकि पेन ना हो. जी, सो ये स्ट्रैटेजी होती है ओके, और ये बैलेंस करना पड़ता है कि बेहोशी की दवाई कितनी दें, ओके, पेन किलर कितना दें ओके, और रिफ्लेक्सेस को कैसे हम दबा के रखें ओके, ताकि ऑपरेशन सुरक्षित हो. ओके। सर क्या कभी ऐसा हुआ कि सर्जरी के दौरान जब एनेस्थीसिया और ड्रग्स दोनों साथ में दी जा रही थी और हम्म, पेशेंट कोलैप्स कर गया हो, हम्म. तो उस टाइम पे क्या आपने स्ट्रिक्ट एक्शन लिए कि उसको हम रिवर्स कर सकें? हाँ, सी बेसिकली जैसे मैंने कहा आजकल की दवाई से पेशेंट कोलैप्स नहीं करते हैं. जी, अगर कोलैप्स करते हैं वो बिकॉज ऑफ द पैथोलॉजी, जो ओके, पेशेंट का प्राइमरी प्रॉब्लम था पहले उसके कारण कोलैप्स करते हैं. ओके, एनेस्थीसिया ड्रग्स के कारण कम ही चांस होते हैं कि कोलैप्स करने का. ओके, ठीक है. अगर बाय चांस अगर इंट्रा ऑपरेटिव ऐसे कोलैप्स होते हैं ओके, तो फर्स्ट थिंग इज हम एनेस्थीसिया ड्रग्स को कम कर देंगे. ओके, उसके बाद एक प्रोटोकॉल बना होता है रिसक्सेशन प्रोटोकॉल. वो ओके, प्रोटोकॉल हम फॉलो करते हैं. ठीक है, जैसे कौन सी दवाई देना ब्लड प्रेशर के लिए, अगर ब्लड प्रेशर कम हो गया तो उसके लिए क्या दवाई देना है. जी, अगर सांस बंद हो गई तो सांस के लिए क्या देना है जी, वेंटिलेटर पे. अगर रीजनल एनेस्थीसिया दे रहे हैं, रीजनल एनेस्थीसिया में पेशेंट कॉन्शियस होता है ओके, तो उसमें अगर सांस बिल्कुल अगर कम हो गई है ओके, तो उसको इंट्यूबेट करते हैं, वेंटिलेटर पे डालते हैं. ओके, और
अकॉर्डिंग टू द सिम्टम्स हम इनको सिम्टम करते हैं। अगर हार्ट रेट कम हो गया, दिल की ओके, धड़कन कम हो गया, तो दिल की धड़कन को बढ़ाने के लिए ड्रग्स है, उसको बढ़ाते हैं। दिल की धड़कन बहुत ज़्यादा हो गया, जैसे वेंट्रिकुलर टेकिकार्डिया, ओके, कार्डियक सर्जरी में कभी वेंट्रिकल टेकिकार्डिया होता है, जहाँ पे ओके, हार्ट रेट 150-200 से ऊपर होता है, ओह! तो उसमें भी पेशेंट कोलैप्स होता है। ओके, वो एनेस्थीसिया के कारण नहीं, वो प्राइमरी पैथोलॉजी था, हाँ, कॉरोनरी ब्लॉक बिल्कुल, था या कुछ ऐसा था, बिल्कुल, तो हम उसमें अब दवाई देते हैं ठीक है, ताकि रेट कम हो जाए। ओके, और कार्डियक सर्जरी में कभी-कभार होता है कि सर्जरी के दौरान पेशेंट कोलैप्स होते हैं, जैसे आप कह रहे थे, जी, तो उसमें हम फिर उनको बाईपास पे डालते हैं। ओके, यानी कि हार्ट को स्टॉप करके सारे ब्लड जो है वो मशीन पे डालते हैं मशीन पे, और मशीन काम करता है फॉर ओके, हार्ट एंड लंग। ओके, तब तक सर्जन गेट्स द टाइम टू वर्क ऑन द हार्ट। ओके, ठीक है, हार्ट रिपेयर हो गया, प्रॉब्लम सॉल्व हो गई, फिर हम मशीन से ब्लड को हार्ट में करके हार्ट को चालू करते हैं। ओके, वो भी हो सकता है अगर कैसे इंट्राऑपरेटिव कोलैप्स में। ओके, और ये भी है, एक्मो मशीन भी है ओके, जो हमने काम किया हुआ है। जी, ये फॉर एग्जांपल केस के दौरान से पेशेंट कोलैप्स हो गया, जी, यानी कि हार्ट बंद हो गई, जी, लंग्स भी बंद हो गया, जी, तो उसको हम एक्मो मशीन पे भी डाल सकते हैं, ओके, एक्स्ट्रा कॉर्पोरल मेम्ब्रेन ऑक्सीजनेटर। ओके, वो ऑपरेशन थिएटर में नहीं, दिस कैन हैपन आल्सो इन द आईसीयू। आईसीयू वार्ड, और ये कोविड के दौरान काफ़ी यूज़ हुआ था, जहाँ पे लंग्स खराब हो गया था, जी, तो हमने पेशेंट्स को एक्मो में डाला था ओके, फॉर अ फ्यू डेज, जब तक इनका लंग्स जो है वो हील हो गया। जी। तो कुछ पेशेंट्स में थे, रिकवरी हो गए थे, तो उनको फिर एक्मो से हम ये किया। कुछ पेशेंट्स नहीं हुए, डिपेंडिंग ऑन द सर सीवियरिटी ऑफ द जैसे कोविड। आपने अभी कोविड की बात करी है, तो कोविड में तो मतलब नंबर ऑफ केसेस बहुत ज़्यादा थे हाँ जी, और डॉक्टर्स की भी बहुत शॉर्टेज थी ऑन हाँ दैट जी, टाइम। हाँ तो जी। आपने उस टाइम ड्यूरेशन को कैसे मैनेज किया? जैसे हम काम कर रहे थे, लगातार काम चल रहा था, बिकॉज़ उस कंटिन्यूअस? टाइम पे मैं कार्डियक में था। अच्छा, और कार्डियक पेशेंट्स हम वेट नहीं कर सकते हैं जी, कोविड खत्म होने तक, जी, उनकी इमरजेंसीज आती है, बिल्कुल, तो हम केस कर ही रहे थे। ओनली थिंग इज वी वर इवन मोर केयरफुल। हम स्क्रीनिंग कर रहे थे कि जी, पेशेंट को कोविड से या नहीं हो, हमसे बचाने के लिए। जी, मैं खुद बीमार हो गया था कोविड से, मैं एडमिट रहा 1 वीक ओके। से, बट वापस आके फिर काम करता रहा, चलता रहा, नॉर्मल था हमारे लिए, तो नॉर्मल था। सर आपके लिए नॉर्मल था, कितने लोगों के मतलब पेशेंट्स होते हाँ हैं, जी। मतलब वो ये सोचते हैं कि हमारा तो पेशेंट एडमिट है, बट आप खुद एक कोविड पेशेंट बन के फिर हम्म, अगेन डॉक्टर जॉब पे, हम्म। ये बहुत बड़ी बात होती है जब सर। मैं पेशेंट बना था, कोविड पेशेंट, तब मुझे पता लगा कि पेशेंट को क्या क्या प्रॉब्लम्स होती है हॉस्पिटल में एडमिट होने से। ओह! जब हम कॉलिंग बेल बुलाते हैं, कोई ओके। नहीं, मतलब आ नहीं रहा है, हाँ, लोग हाँ। नहीं आ रहे हैं, मैं हाँ, ये मंगवाता हूँ तो कुछ और आता है, बिल्कुल। डॉक्टर्स टाइम पे आ रहे कि नहीं। और उस टाइम पे मुझे लग रहा था कि डॉक्टर्स जब राउंड पे आते हैं ना, जी। तो सबसे ज़्यादा खुशी होती थी। अच्छा, सो आई आई मेक इट अ पॉइंट अभी कि वी हैव टू गो एंड मीट द पेशेंट एंड टॉक टू देम। उससे उनको काफ़ी रिलीफ मिलता है। सैटिस्फैक्शन मिलता है कि एग्जैक्टली, डॉक्टर आए हैं, वो कुछ मिले, अच्छा बोलेंगे और मैं एग्जैक्टली, ठीक हो जाऊँगा या एग्जैक्टली, हो जाऊँगी। एग्जैक्टली। तो आई थिंक हर डॉक्टर को ना 1 मिनट एक बार पेशेंट बनना पड़ेगा। सर ऑब्वियस सी बात है लाइफ में कभी-कभार ऐसा मोमेंट आता है कि मतलब हॉस्पिटलाइज़ होना ही पड़ता है, हाँ चाहे जी। वो हैवी फीवर की वजह से ही क्यों ना हो। हम्म। बट हाँ, ये है कि एक्सपीरियंस पता चलता है कि कहाँ पर क्या चल रहा है, कैसे एग्जैक्टली, चल रहा है, जब तक आप एग्जैक्टली, उस प्लेस पे नहीं हो तो। एग्जैक्टली, एब्सोल्युटली। लेकिन मैं बहुत बड़ी बात आपने मुझे बताई है कि आप कोविड में खुद एक पेशेंट बन के अगेन आप कोविड पेशेंट को ठीक कर रहे हो, तो ये बहुत बड़ी बात है सर। और मैं ऑडियंस से रिक्वेस्ट करूँगी कि आप डॉक्टर्स को लेके ना गलत मिथ अपने माइंड में बिल्कुल भी ना बनाएँ, बिकॉज़ वो हमारे लिए ही हैं और हमारा बहुत ख़्याल रखते हैं जब हम बीमार पड़ जाते हैं। अगर वो ना हो तो हम लोग ठीक भी ना हो पाएँ। तो प्लीज़, प्लीज़, प्लीज़ रिक्वेस्ट है मेरी सबसे, मेरी ऑडियंस से कि प्लीज़ आप थोड़ा पॉज़िटिव रहें और डॉक्टर्स को लेकर नेगेटिविटी तो बिल्कुल भी ना फैलाएँ। और सर जैसे एक और वर्ड आता है इन्हेलेशन एनेस्थीसिया। हाँ जी। सर वो क्या होता है? थोड़ी सरल भाषा में बताइएगा। ओके। सो जैसे कहा, जैसे मैंने कहा था पहले, एनेस्थीसिया 3 प्रकार के होते हैं, एक जी, जनरल, जी, एक लोकल, एक जी, रीजनल। जी। सो इन्हेलेशन एनेस्थीसिया जनरल में आता है। ओके, और आजकल कुछ ड्रग्स हैं जो हम आईवी भी दे सकते हैं। ओके, कुछ ड्रग्स हैं इन्हेलेशन, यानी कि सांस की नली से, ओके, ठीक है? तो ये हम तय करते हैं, कुछ पेशेंट एलर्जिक है आईवी ड्रग से, ओके, उनको हम इन्हेलेशन से देते हैं, यानी ओके, कि ड्रग जो है थ्रू लंग्स जाता है, ओके, राइट? और कुछ पेशेंट्स को हम इन्हेलेशन ड्रग्स नहीं दे सकते हैं, ओके, जैसे किसी की लिवर खराब हो, तो उनमें कुछ इन्हेलेशन ड्रग्स नहीं दे सकते हैं, तो उनको हम आईवी से दे सकते हैं, नस से देते हैं। ओके, तो बेसिकली ये बेहोशी का एक रूट है, ओके, ड्रग्स को लंग्स से ब्रेन तक इन्हेलेशन, ओके, और आईवी में
आईवी नस से ब्रेन तक, बेसिकली रूट है ओके, ब्रेन तक पहुंचने ब्रेन का। तक पहुंचाने के लिए। एग्जैक्टली। अच्छा सर, ये हैप्पी गैस एक बहुत ही हाँ जी, कॉमन वर्ड है हाँ जी, हाँ सर, जी। वो क्या चीज़ होती है? उसको नाइट्रस ऑक्साइड बोलते हैं। ओके, वो बैलेंस एनेस्थीसिया में आता है। ओके, नाइट्रस ऑक्साइड एक बेहतरीन एनाल्जेसिक है, ओके, यानी कि पेन को सप्रेस करता है। ओके, इट्स नॉट एन एनेस्थेटिक ड्रग, ओके, पेन सप्रेसेंट है। ओके, उसको 50% से ज़्यादा देना पड़ता है ओके, कंपेयर्ड विद ऑक्सीजन। ओके, तो हम जब 50% से ज़्यादा देते हैं तो ये पेन किल करता है पेशेंट को, ओके, एंड पेशेंट फील्स कंडीशन ऑफ एलेशन, हैप्पीनेस, ओके, इसीलिए वो हैप्पी गैस बोलते हैं। ओके, एंड इट इज़ यूज्ड एक्सटेंसिवली आल्सो इन डेंटल प्रैक्टिसेस, ओके, एज अ यस डे सर, केयर प्रैक्टिस। हाँ, अगर किसी को अगर छोटा सा डेंटल करना है तो हम ओके, उनको नाइट्रस ऑक्साइड सुंघाते हैं ओके, एट 70%, उससे ओके, उसका पेन डेडन होता है, तो फिर डेंटल प्रोसीजर्स होते हैं। ओके, इज इट इट इज़ सेफ? सेफ, इट इज़ वेरी सेफ, सेफ, एज लॉन्ग एज इट इज़ गिवन एट 70%। ओके, तो जो डिलीवर करता है ड्राई गैस को, ओके, दैट शुड एंश्योर दैट कि गैस जो है, मिक्सचर जो है वो ऑक्सीजन और नाइट्रस का मिक्सचर जो है शुड नॉट गो लेस देन 30-70। ओके। तो वो सर इसके इम्पोर्टेंट, कोई साइड इफेक्ट तो नहीं होते हैं? कोई साइड इफेक्ट नहीं। मतलब बॉडी नॉर्मल हो जाती है आफ्टर प्रोसीजर? हाँ, ये अल्ट्रा शॉर्ट एक्टिंग होते हैं। जैसे आपने बंद कर दिया गैस, ओके, 5-7 मिनट में पेशेंट होश में आता है। ओके, फिर जितना सांस लेता है उतना वो गैस निकलता रहता है बाहर ओके, से। बट आई वुड सजेस्ट कि ये शॉर्ट सर्जरी के बाद पेशेंट को ड्राइव नहीं करना चाहिए ओके, नेक्स्ट 2-3 आवर्स। सो ओके। ही शुड गो विद समबडी, या अटेंडेंट होना चाहिए। या सेडेशन हो जाता है? हाँ जी, सेडेशन होने का चांसेस होता है, ओके, पेशेंट सेडेट होते हैं। ओके, हम घर तो भेज देते हैं, बिल्कुल। बट ये नहीं कि वो वो गाड़ी खुद चला से के नहीं जाए, ड्राइव नहीं कर जाना, सकते, उसके साथ बट एक कोई अटेंडेंट अटेंडेंट होना होना चाहिए। चाहिए। एग्जैक्टली। ठीक है। और सर ये न्यूरोमस्कुलर ब्लॉकेट मॉनिटरिंग को आप कितनी अहमियत देते हैं? हमारे टाइम में था ही नहीं, ओके, यानी कि था बट ये एक्सपेरिमेंटल स्टेजेस में थे। ओके, अभी आ गया है ओके, ये डोज। अभी न्यूरोमस्कुलर ब्लॉकर्स होते हैं ओके, जो मसल को ब्लॉक करते हैं, ओके, उसकी टाइट्रेशन में काम आता है। ओके, तो ये है कि हम जस्ट इतना डोज देंगे जितना ये न्यूरोमस्कुलर मॉनिटरिंग जो है मांगता है। ओके, अगर न्यूरोमस्कुलर मॉनिटरिंग में आता है कि पेशेंट का है ना मसल ब्लॉक्ड है, तो ओके, हम और ड्रग नहीं देंगे। ओके, और उसमें अगर आता है, जैसे रीडिंग आता है जी, 10 और 4 या जी, समथिंग लाइक दैट कि कम हो गया, तो उसमें हम एक टॉप अप डोज देते हैं। ओके, तो ये इंस्ट्रूमेंट जो है हमारी डोज टाइट्रेटिंग में काम आता है। ओके, ठीक है, डोज कम हो गया ओके। तो हम ज़्यादा डोज देने की ज़्यादा ज़रूरत डोज़ नहीं नहीं है। दोगे आप। डेप्थ मॉनिटरिंग, ऑफ एनेस्थीसिया एनेस्थीसिया, मॉनिटरिंग को हाँ, आप कितनी नियमित रूप से उपयोग करते हैं? वो एक्चुअली जो डेप्थ है एनेस्थीसिया जी, मॉनिटरिंग का, वो काफ़ी कॉस्टली मशीन है। ओके, वो हर हॉस्पिटल में नहीं होते हैं। ओके, टर्शरी केयर हॉस्पिटल में, जैसे हमारे हॉस्पिटल मानगन हॉस्पिटल में है, ओके, इससे क्या होता है, हम पेशेंट का हम डेप्थ मॉनिटर कर सकते हैं कि ओके, पेशेंट है सही में, हमने दवाई तो दे दिया, बिल्कुल, सही में एनेस्थीसिया है कि जी, नहीं है, जी, वो सिर्फ वो मॉनिटर में आता है। ओके, एनेस्थीसिया जो बिस मॉनिटरिंग में अगर डीपर प्लेन दिखाता है तो जी, हम दवाई एक्स्ट्रा देने की ज़रूरत नहीं पड़ती है। जी, अगर लाइटर प्लेन में आ गया तो हमें जी, लगता है कि हाँ ये पेशेंट उठने वाला है, जी, होश में आने वाला है, जी, यानी सर्जरी चल रहा है, तो जी, उसको दवाई और देना चाहिए। ओके, तो हमारी ये सेम अगेन डोज टाइट्रेशन में ये काम आ जाता है। ओके, और पेशेंट बाद में कंप्लेन नहीं करेगा कि यार ऑपरेशन हो रहा है और मैं जग रहा था। कभी कभार कंप्लेन करते थे पहले ओके, कि हमें लगता है कि पेशेंट बेहोश है, ओके, बट मे बी ही इज नॉट। अच्छा। तो ये डेप्थ ऑफ मॉनिटरिंग से पता लगता है कि कितना डीप है पेशेंट। अच्छा सर, कभी-कभार ऐसा भी होता है कि ऑपरेशन हो रहा होता है और पेशेंट से डॉक्टर बात करते रहते हैं। हाँ, वो एवेक सर्जरीज है, ओके, वो भी उस टाइप का भी सर्जरी है, न्यूरो सर्जरी में होते हैं। ओके, और बहुत कम सेंटर्स में एवेक सर्जरी है। हमारे ओके, महानंदन में भी हम एवेक सर्जरी शुरू करने वाले हैं। ओके, उसमें क्या है कि कुछ ब्रेन के कुछ हिस्से में एक सर्जरी में, तो उसमें पेशेंट को होश रखना ज़रूरी होता है। ओके, जैसे उस एरिया में हम वो न्यूरो सर्जन ऑपरेट जी, कर रहे हैं, जी, तो हम गलत एरिया तो नहीं टच कर रहे जी, हैं, उसको पता कैसे चलेगा? हाँ, जब पेशेंट होश में है, हम उनसे पूछते रहते हैं, क्वेश्चन ओके, करते हैं। तो ओके, एवेक सर्जरी उस टाइप पे, बट हर सर्जरी एवेक सर्जरी से नहीं हो सकता है, ओके। एवेक एनेस्थीसिया से नहीं हो सकता है। अच्छा सर, कभी-कभार सर्जरी हो रही है और अगर डॉक्टर पूछता है कि पेन तो नहीं हो रहा, पेशेंट रिप्लाई कर रहा है, हाँ, मुझे पेन हो रहा है। हाँ तो जी, उस केस में क्या एनेस्थीसिया की डोज़ कम रहती है, इस वजह से पेन हो रहता है डेफिनेटली। या फिर असर नहीं होता है? सी बेसिकली एनेस्थीसिया जो है वो मल्टी मोडल प्रोसीजर है। ओके, यहाँ पे दवाएं भी देते हैं, जी, ब्लॉक भी लगाते जी, हैं, नर्व ब्लॉक, जी, और बिहेवियरल थेरेपी ऑल्सो। जी, तो समटाइम्स क्या होता है कि हमने एनेस्थीसिया तो दिया है, बट हो सकता है हमने एनाल्जेसिया कम दिया, ओके, पेन किलर कम दिया हो। ओके,
सो हम पेशेंट से पूछते हैं डेफिनेटली, अगर रीजनल एनेस्थीसिया तो पेशेंट से पूछते हैं, वो जी। कहता है कि पेन हो रहा है, तो अकॉर्डिंगली हम ऑगमेंट कर देते हैं, ओके, कुछ और लगाते हैं ठीक है, मेडिसिन, ताकि ठीक पेन है, ना हो। ठीक है। ओके सर, सर डब्ल्यूएचओ की सेफ्टी चेकलिस्ट ने एनेस्थीसिया प्रैक्टिस को कितना चेंज किया है? डेफिनेटली बहुत सेव कर दिया है। वैसे डब्ल्यूएचओ का चेकलिस्ट तो हम मेंटेन करते ही हैं, बट साथ में जैसे मैंने कहा था कि हमारी ऑर्गेनाइजेशन के भी काफ़ी चेकलिस्ट हैं। उससे क्या होता है, कम्युनिकेशन बढ़ता है। एंड आई नो दैट इस केस में चेकलिस्ट के कारण हमने यही टेक्निक यूज़ किया। ओके, तो हम जब ओवर देते हैं दूसरे पेशेंट को, तो चेकलिस्ट से ही पता लगता है कि इन्होंने क्या सर्जरी किया, क्या जी, किया। जी, सो ये प्रोटोकॉल बना रहता है, जी। कंटिन्यूएशन ऑफ थेरेपी। ओके, सर जैसे जो नॉन टेक्निकल स्किल जैसे कम्युनिकेशन और सिचुएशनल अवेयरनेस की भूमिका में आप किस तरीके से देखते हैं? बहुत इंपॉर्टेंट है सिचुएशन अवेयरनेस एंड कम्युनिकेशन। कम्युनिकेशन तो डेफिनेटली वेरी इंपॉर्टेंट है। जैसे सर्जरी में एक टीम होता है, हुँ, सर्जन और एनेस्थीसिया। ओके, अगर इनके बीच में तालमेल नहीं है, ओके, कम्युनिकेशन में कुछ प्रॉब्लम है, तो पेशेंट को प्रॉब्लम हो सकता है। ओके, सो पर सर्जन और एनेस्थीसिया के कम्युनिकेशन और तालमेल से पेशेंट सुरक्षित निकलता है, ओके, इंक्लूडिंग द आईसीयू, ओके, इंक्लूडिंग हर डॉक्टर। ये कम्युनिकेशन रहना चाहिए। ओके। मतलब प्रॉपर एक टीम वर्क ही एक होना टीम चाहिए। वर्क, अगर ए टीम टीम वर्क वर्क, नहीं या हो पा रहा है तो फिर पेशेंट की एग्जैक्टली, हेल्थ रिस्क में है। एग्जैक्टली। तो ठीक है। सर हाई रिस्क कंसेंट और मेडिको लीगल सेफ्टी के लिए आपकी बेस्ट प्रैक्टिस क्या रहती है? ट्रांसपेरेंसी ओके, और हर कॉम्प्लिकेशन में मरीज और इनके रिलेटिव्स को बताना है, ओके, एंड लिखित में इनकी कंसेंट लेना। ओके सर जैसे पेशेंट है, नॉर्मल पेशेंट ऑपरेट होकर आया है और उसकी अचानक से सिचुएशन क्रिटिकल हो जाती हम्म, है और उसको वेंटिलेटर पे करना है तो हम्म, ऑब्वियस सी बात है एनेस्थीसिया लगेगा ही लगेगा। हम्म, तो उससे पहले क्या पेशेंट की फैमिली से कंसेंट लिया जाता है? लिया आप जाता है लेते हो और डेफिनेटली। उनको किस तरीके से मतलब समझाते हो कि वो पैनिक ना क्रिएट करें? सी फर्स्ट ऑफ ऑलमोस्ट हम पूरी प्रोसीजर इनको समझाते हैं जी, कि क्या सर्जरी होनी है, जी, इनको क्या क्या प्रॉब्लम्स पहले थी, जी, और क्या कॉम्प्लिकेशंस हो सकती जी, है सर्जरी के कारण। और ये भी बताते हैं कि सर्जरी नहीं करेंगे तो डेफिनेटली क्या कॉम्प्लिकेशन बिल्कुल, होता है, और सर्जरी करेंगे, एनेस्थीसिया देंगे तो क्या कॉम्प्लिकेशंस हो सकता है। तो जी, हम इनको प्रॉपर्ली संक्षेप में समझाते हैं, जी, बिठाते हैं, जी, पूरी फैमिली को बिठाते हैं, जी, इंक्लूडिंग अगर रिलेटिव्स के अलावा पेशेंट को भी बिठाते हैं, जी, पेशेंट को ही बिठाना है। जी, बट कभी कभार क्या होता है कि पेशेंट बेहोश होते हैं, बिल्कुल, तो हम रिलेटिव से बात करते जी, हैं। तो सही समझाना पड़ता है, जी, लिखित में जी, साइन लेना पड़ता है, जी, एंड बाद में कोई चेंजेस आ गया जी, कंडीशन में, जी, ट्रांसपेरेंटली उनको समझाना पड़ता है, उनको अपडेट करना पड़ता है कि पेशेंट का कंडीशन ऐसा है, ओके, ऐसा हुआ, और इम्प्रूवमेंट का चांसेस ये है, ओके, या डिटेरियोरेशन का चांसेस ये है। ओके। तो मतलब उस टाइम पे जो फैमिली है वो मान जाती है, कन्विंस्ड हो जाती है कि वो पेशेंट को आगे ट्रीटमेंट के लिए फॉलो अप करे। या मतलब डॉक्टर से एग्री हो जाते हैं। हाँ जी, ठीक है। अगर हम ट्रांसपेरेंटली ऑनेस्टली बताएंगे, और डेफिनेटली कन्विंस होंगे। नहीं सर, बहुत सारे केसेस ऐसे भी होते हैं हम्म, हॉस्पिटल्स में, मैंने मतलब न्यूज़ में भी बहुत आता है और हम्म, बहुत सारी मिसहैपनिंग होती हैं। हम्म, तो पेशेंट बेसिकली वही होता है ना कि पेशेंट है, अंदर है तो हम्म, रिस्पॉन्सिबल हॉस्पिटल बन जाता है या हम्म, डॉक्टर विक्टिम हम्म, मतलब कि हम्म, विलन बन जाता है। तो हम्म, उस केस में मैं ये पूछना चाहती थी कि मतलब जो पेशेंट की फैमिली रहती है, हम्म, मोस्ट ऑफ द केसेस में एग्रीड ही रहती है। एग्रीड रहती है। अगर कोई कंट्रोवर्सी होता है, जी, हम कुछ समझा नहीं पा रहे हैं, जी, तो डेफिनेटली एक सेकेंड ओपिनियन है। जी। दे कैन टेक अ सेकेंड ओपिनियन फ्रॉम हाँ, फ्रॉम एनी अदर डॉक्टर, बिल्कुल, या कोई डॉक्टर से बात करा सकते हैं। बिल्कुल। तो मैं रिक्वेस्ट करूँगी हमारी ऑडियंस से कि अगर कभी उनका कोई पेशेंट आईसीयू में है या कोई क्रिटिकल कंडीशन पे है और आपको ऐसा लगता है कि हॉस्पिटल रिस्पॉन्सिबल है, बट हमेशा हॉस्पिटल रिस्पॉन्सिबल नहीं होता है, कहीं-कहीं सिचुएशंस दूसरी रहती हैं। आप सेकंड ओपिनियन भी ले सकते हो, आप अनदर हॉस्पिटल से कनेक्ट कर सकते हो और सेकंड ओपिनियन आज के टाइम पे बेस्ट ऑप्शन है कि आपको लगता है कि हॉस्पिटल रिस्पॉन्सिबल है या वो हॉस्पिटल के डॉक्टर रिस्पॉन्सिबल है। अगर आप किसी और डॉक्टर के पास सेकंड ओपिनियन लोगे, अगर सेम कम्युनिकेशन हो रहा है, सेम चीज़ दोनों डॉक्टर बता रहे हैं, इट मीन्स आपके पेशेंट में प्रॉब्लम है। तो रिक्वेस्ट करूँगी कि पैनिक होने से पहले आप अवेयर हों और उसको थोड़ा समझदारी के साथ हैंडल करें। एग्जैक्टली, जिससे क्योंकि जो एक रेपुटेशन होती है, वो आपकी भी एक रेपुटेशन है और एक हॉस्पिटल की भी रेपुटेशन है और सबसे बड़ी बात जो डॉक्टर ट्रीट कर रहे हैं पेशेंट, उनकी भी एक रेपुटेशन है, रिस्पेक्ट है, जो कि आपके लिए 24 आवर्स रहते हैं,
ट्रीट करने के लिए। सो प्लीज़ मैं रिक्वेस्ट करूँगी सबसे थोड़ा सा जागरूकता अपने अंदर बढ़ाएं। मतलब कंटिन्यूइंग विद सेकंड ओपिनियन, हमारे पास भी बहुत ऐसे क्वेरीज आते हैं कि सर हमारी पेशेंट जो है वो वेंटिलेटर में वहाँ एडमिट है, जी तो हम इसको होलिस्टिकली देखते हैं। जी हम किसी को ब्लेम नहीं करते जी हैं। हम जस्ट कहते हैं कि हाँ ये सही ट्रीटमेंट चल रहा है, जी या आप हमारे हॉस्पिटल में शिफ्ट कराना चाहते हो जी तो हम कर सकते हैं, बट बिल्कुल ट्रीटमेंट सही। सो वी हैव टू बी वेरी केयरफुल अबाउट टॉकिंग अबाउट आवर फेलो प्रैक्टिशनर्स, जी जो फेलो डॉक्टर्स हैं, जी बिकॉज द मेन प्रॉब्लम हैपन जब फेलो डॉक्टर्स बोलते हैं कि नहीं ऐसी ट्रीटमेंट सही नहीं। जी सो वी हैव टू बी रिस्पॉन्सिबल, हमारी प्रोफेशनल्स शुड बी बिल्कुल रिस्पॉन्सिबल टू ईच अदर। बिल्कुल सर। और सर जैसे ओटी क्राइसिस मैनेजमेंट में टीम लीडर की सबसे बड़ी जिम्मेदारी क्या होती है? हाँ जी, ठंडे दिमाग और तेज डिसीजन मेकिंग, फास्ट ओके डिसीजन फास्ट मेकिंग। डिसीजन मेकिंग। एग्जैक्टली। ऑब्वियस सी बात है सर, मेडिकल प्रैक्टिशनर होने के नाते तो ये तो तुरंत ही आप लोग को लेना पड़ता होगा। जब और ओटी में क्राइसिस होता है ना, जी इट बिकम्स अ वेरी कंफ्यूजिंग प्लेस। ओके इट बिकम्स अ वेरी कंफ्यूजिंग प्लेस। मैंने somebody is running here, running there, ये फॉर एग्जांपल ब्लीडिंग हो जाता है ओके पेशेंट में, मैंने बहुत कंफ्यूजिंग प्लेस हो जाता है ओके और बहुत केओस मच जाता है। ओके सो द टीम लीडर ओके शुड बी द मोस्ट क्वाइटेस्ट, ओके ताकि मैनेज करे कि चलो ठीक है प्रॉब्लम हो गई है बट लेट अस मैनेज इट। इससे कोई भी क्राइसिस हम सॉल्व कर सकते हैं। सर अच्छा, आपने जैसे अभी बताया कि बहुत ज़्यादा क्राइसिस हो जाती है और कूल माइंडेड होना चाहिए। सर आप उस स्ट्रेस को कैसे हैंडल करते हो? फॉर एग्जांपल कोई क्राइसिस हो गई है, आपका पेशेंट है, तो सर उस सिचुएशन में आपने कैसे हैंडल किया है? टाइम आउट, मेडिटेशन से, पढ़ाई करता हूँ ज़्यादा, और कम्युनिकेशन, हमारी टीम बदले से बात करते हैं, चर्चा होती है हॉस्पिटल के अंदर। ओके बाहर ये है कि हम रनिंग भी करते हैं, जी जिम भी करते हैं, जी उससे काफ़ी माइंड क्वाइट होता है। इट मीन्स अपने माइंड को क्वाइट रखने के लिए हमें एक्सरसाइज बहुत ज़रूरी है। डेफिनेटली एक्सरसाइज इज किसी वेरी ना किसी इंपॉर्टेंट। तरीके से एग्जैक्टली एक्सरसाइज करते एग्जैक्टली, रहना मैं चाहिए। बहुत बड़ा एडवोकेट हूँ ऑफ एक्सरसाइजिंग। ओके और मैं जिससे भी मिलता हूँ मैं फर्स्ट कहता हूँ कि यार जिम जाते हो कि नहीं, एक्सरसाइज करते हो कि नहीं, भागते हो कि नहीं, ये करते हो कि नहीं, बिकॉज मैं खुद भागता हूँ। आई बिल्कुल रन हाफ मैराथन्स एंड ऑल दिस ग्रेट। थिंग्स। सो आई टेल पीपल दैट यू शुड रन। इफ यू आर हेल्दी फिजिकली, मेंटली यू विल बी डेफिनेटली हेल्दी। सर कभी-कभार देखिए, मैं बहुत ज़्यादा पर्सनल क्वेश्चन तो आपसे नहीं करूँगी, जैसे सबकी पर्सनल लाइफ रहती है और आपकी तो पर्सनल भी मतलब इन्वॉल्व रहती होगी डेफ़िनेटली। आप एक डॉक्टर हैं और सबसे बड़ी बात तो क्रिटिकल केयर में ही आपका काम होता है। तो सर कैसे मैनेज करते हैं अपनी प्रोफ़ेशनल और पर्सनल लाइफ? प्रोफेशनल लाइफ और पर्सनल लाइफ में बैलेंस रखना ज़रूरी है। ओके जैसे मैंने पहले कहा था, जी वी शुड टेक अ टाइम आउट। जी कभी लगता है कि 2 महीने हो गया, जी काफ़ी हार्ड वर्क हो गई, जी तो वी शुड टेक अ ब्रेक फॉर अ फ्यू डेज़। ओके सेम वे हम ज़्यादा ब्रेक भी नहीं लेते हैं। जी ब्रेक लेने के बाद लगता है कि चलो यार जाके काम करते हैं। जी सो वी हैव टू हैव अ ब्रेक बिटवीन अस, ओके बट मोस्ट इम्पॉर्टेंट टू हैव अ गुड अंडरस्टैंडिंग बेटर हाफ घर पे, ओके बिकॉज हम बहुत सारा टाइम हॉस्पिटल पे स्पेंड करते हैं। बिल्कुल कम से कम 8-10 घंटे तो हम हॉस्पिटल में होते हैं। बिल्कुल तो द स्पाउस ऑल्सो शुड अंडरस्टैंड हम क्या कर रहे हैं यहाँ पे। बिल्कुल। सो दैट अंडरस्टैंडिंग से जीवन करता है। नहीं सर, फिर भी मतलब बहुत स्ट्रगलिंग लाइफ होती है, मुझे हाँ ऐसा जी। लगता है, क्योंकि नो डाउट सबकी लाइफ में कोई ना कोई एक बार हॉस्पिटल जाता है। तो मैं भी जब एडमिट थी तो मैंने सबकी लाइफ देखी, कोई ना कोई हमारे आगे पीछे था ही। और इवन डॉक्टर भी नाइट शिफ्ट में भी रहते हैं, डे शिफ्ट में भी रहते हैं, और ओटी में भी सारे डॉक्टर्स, कभी भी सिचुएशन कभी भी आ सकती है, हाँ रात जी, में हाँ भी जी, ऑपरेशन करना पड़ सकता है इमरजेंसी में। हाँ जी। तो सर मुझे ऐसा लगता है कि डॉक्टर्स की लाइफ बहुत टफ रहती है। टफ है बट ऐसे सेटिस्फाइंग तो है ही। सो आज हमारी ऑडियंस ने बहुत ही अच्छा मतलब पॉडकास्ट के जरिए इतनी अवेयरनेस ली होगी कि ओटी में तो जो होता है, आईसीयू में भी क्या होता है, एक एनेस्थीसिया के स्पेशलिस्ट डॉक्टर करते क्या होंगे। तो आशा करती हूँ कि हमारे पॉडकास्ट के जरिए आपको बहुत सारी इन्फॉर्मेशन मिली होगी। अगर कोई टॉपिक छूट गया हो तो प्लीज़ आप हमें कमेंट करके ज़रूर बताइएगा, जिससे हम अपने नेक्स्ट पॉडकास्ट में उसको कवर कर सकें। थैंक यू सो मच सर हमारे पॉडकास्ट में आने के लिए। आज आपने अपना कीमती समय हमें दिया, थैंक यू सो मच। और अपने डिपार्टमेंट से रिलेटेड जो भी इन्फॉर्मेशन दी है, अमेजिंग। थैंक यू सो मच सर। वेलकम, थैंक यू फॉर हैविंग मी।